टूनी टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो देखते रहिए, आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाएंगे। ये छोटा सा एक इंटरव्यू किया, ये फ़नी इंटरव्यू होता है इसके साथ। तो ये ऐसे बस कभी कभार इसको लेके चढ़ा देते हैं। पर अभी मैं बाहर गया था, तो शायद पेट्रोल का कुछ इशू चल रहा है। मुझे लगता है कि वो और कम होने के चांसेस हैं। फ्यूल नहीं दे रहे, और आज 3-4 दिन के बाद मैंने गाड़ी बाहर निकाली थी, तो पेट्रोल ना होने की वजह से वापस खड़ी कर दी है। और कह रहे हैं कि सुबह इंशाल्लाह मिल जाएगा, क्योंकि नए रेट पे ख़रीदेंगे और उसी रेट पे वो फिर देंगे। आज फ्यूल नहीं है, तो कल इंशाल्लाह देखेंगे, अगर मिल गया तो डलवा लेंगे, नहीं तो फिर खड़ी रहे। बाकी जब मिलना शुरू होगा फिर इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको, मुझे और तमाम आलम इस्लाम को, और जितने भी बने हुए इंसान जहाँ कहीं भी इस मूजी मरज़ में, वबा में फंसे हुए हैं, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो अभी मैं आपको बाकी और भी काफ़ी सारी चीज़ें दिखाऊंगा, तो चलते हैं फिर देखते हैं। आइए। टूनी टीवी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, नेचुरल ब्यूटी को देखें। लगे रहिए, मेरे साथ चलिए, आपको दिखाता रहूँगा बहुत सारी चीज़ें। ये लोग बहुत कम बाहर निकलते हैं। ऑलमोस्ट तैयार होने वाली है। ये बारिशें ना होती तो शायद ये अब तक और ज़्यादा पक चुकी होती। ये देखिए, यहाँ से अस्सलामुअलैकुम। जवेद की हाल है?